ओके गाइस, तो माइक्रोफोन है तो भाई इसकी ऑडियो चेक करना तो भाई लाजमी सी बात है। तो अभी जो यहाँ पे आप आवाज सुन रहे हैं वो है हमारी सिंको के ही G3 माइक्रोफोन की। एंड इसके अंदर जैसे मैंने आपको बताया कि रिकॉर्डिंग का फीचर भी है एंड ऑलमोस्ट 22 घंटे तक का रिकॉर्डिंग जो है वो आपका एक माइक्रोफोन के अंदर हो सकता है। तो दोनों के अंदर मिला के ऑलमोस्ट 44 आवर्स का रिकॉर्डिंग जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सो अभी जो आप यहाँ पे आवाज सुन रहे थे, जो मैंने रिकॉर्डिंग की बात करी, वो थी हमारी इंटरनल।